अगर आप चेयर पे बैठे हुए हो, आपको कफ निकालना है, तो अगर आप आगे झुक सकते हो तो आगे झुक के ऐसे कफ आराम से निकाल सकते हो। अगर आप आगे नहीं झुक पा रहे हो तो फिर किसी नॉर्मल आदमी की हेल्प से कफ निकाल सकते हो। तो मैं आपको एक डेमो दिखाऊंगा कि कफ नॉर्मल आदमी की मदद से कैसे कफ निकालना है। तो जैसे कि इसने ये पेट दबाया, और जैसे ये पेट साथ में दबाएगा, ये 1 2 3 बोलेगा और साथ में आपको खांसना है, तब आसानी से बलगम निकल जाएगा। 1 2 3 इस तरीके से 2 3। तो आपका कफ आसानी से निकल जाएगा। धन्यवाद।